हेलो गाइस, जुड़ते हैं हमारे यूट्यूब चैनल इजी मेडिसिन्स में। आज हम एक टैबलेट के बारे में जानते हैं जिसका नाम है लीकोपेडी टैबलेट, जो कि एक कम्बिनेशन मेडिसिन्स होती है जिसका इस्तेमाल सर्दी, जुकाम, खांसी, एलर्जी या खुजली जैसी समस्याओं को ठीक करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। यह एक कम्बिनेशन दवा होती है जिसमें मुख्य रूप से लीवोसिट्रिजिन, फेनेफेरिन, एम्ब्रोक्सा हाइड्रोक्लोराइड जैसी दवाएं होती हैं। यह मैनकाइंड कंपनी द्वारा बनाई जाती है। आइए इसके कुछ उपयोग, साइड इफ़ेक्ट, सावधानियाँ, डोजेस के बारे में जानते हैं। लीकोपेडी टैबलेट का उपयोग सामान्य रूप से सर्दी, जुकाम, खांसी, एलर्जी या खुजली जैसी समस्याओं को ठीक करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। नंबर 1, जैसे हमारे खांसी या एलर्जी जैसी समस्याएं हो जाती हैं, जैसे नाक से पानी आना, नाक बहना जैसी समस्याओं को ठीक करने के लिए लीकोपेडी टैबलेट का उपयोग करते हैं। नंबर 2, जैसे हमारे आँखों से पानी आना या आँखें लाल होना या आँखों में एलर्जी होना जैसी समस्याओं को ठीक करने के लिए लीकोपेडी टैबलेट का उपयोग करते हैं। नंबर 3, जैसे हमारे गले में खराश होना या बलगम जमा होना जैसी समस्याओं को ठीक करने के लिए हम लीकोपेडी टैबलेट का उपयोग करते हैं। जैसे सांस फूलना या फेफड़ों में जमा बलगम या श्वास नली में जमा बलगम को बाहर निकालने के लिए लीकोपेडी टैबलेट का उपयोग करते हैं। और जैसे हमारे शरीर में हो रही एलर्जी, जैसे दाने हैं, महीन या शरीर पे रेडनेस है या चकत्ते हैं या किसी कीड़े ने काट लिया है तो उसे ठीक करने के लिए लीकोपेडी टैबलेट का उपयोग करते हैं। नंबर 3, जैसे हमारे शरीर में खुजली हो गई है, दाद हो गए हैं, एलर्जिक रिएक्शन जैसी समस्याओं को ठीक करने के लिए लीकोपेडी टैबलेट का उपयोग करते हैं। लीकोपेडी टैबलेट मुख्य रूप से हमारे शरीर में हो रही सर्दी, जुकाम और एलर्जिक रिएक्शन को ठीक करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन इसके कई अलग अलग भी इस्तेमाल किए जाते हैं। जैसे सांस लेने में कठिनाई हो रही है तब भी हम इसे इस्तेमाल करते हैं, या शरीर में खुजली है या फेफड़ों में जमा बलगम है या ब्रोंकाइटिस है या निमोनिया है जैसी समस्याओं को ठीक करने के लिए लीकोपेडी टैबलेट का उपयोग करते हैं। साइड इफ़ेक्ट, हर दवा की तरह इस दवा के भी साइड इफ़ेक्ट होते हैं जो हर किसी को नहीं होते हैं। इसे टैबलेट को लेने से कुछ लोगों में नींद लगती है क्योंकि इसमें लीवोसिट्रिजिन होता है जो कि हमें नींद उसमें ज़्यादा लगती है। और जैसे हमारे मुंह का स्वाद बिगड़ता है, और जैसे पेशाब का रंग बदलना लगता है क्योंकि फेनेफेरिन होता है जिसकी वजह से पेशाब का रंग बदलने लगता है, मुंह सूखने लगता है जैसी समस्याएं होती हैं। डोजेस, यह टैबलेट एक सुबह व एक शाम जरूरत पड़ने पर 3 बार भी इस्तेमाल की जाती है। सावधानियाँ, यह टैबलेट हमेशा डॉक्टर की सलाह पर लेनी चाहिए क्योंकि एक एंटी एलर्जिक, एंटी हिस्टामिनिक दवा होती है जिसमें अलग अलग प्रकार की कम्बिनेशन दवाएँ होती हैं जिसके कई अलग अलग गंभीर साइड इफ़ेक्ट होते हैं। यह टैबलेट हमेशा लेनी चाहिए। इसके बाद हैवी मशीनरी या ड्राइविंग नहीं करनी चाहिए क्योंकि इस टैबलेट को लेने के बाद नींद लगती है। इस टैबलेट को लेने के बाद आपको ज़्यादातर आराम करना चाहिए। खाना खाने के 20 से 25 मिनट बाद इस्तेमाल करना चाहिए। गर्भवती महिलाओं में डॉक्टर की सलाह पर लेनी चाहिए, या कम उम्र के बच्चों में भी डॉक्टर की सलाह पर लेनी चाहिए। यह जानकारी केवल शिक्षा के उद्देश्य के लिए है। अगर आपको लंबे समय तक एलर्जिक रिएक्शन व खुजली, सर्दी, जुकाम है तो अपने नज़दीकी हॉस्पिटल या मेडिकल संबंधी से सलाह लें और अपनी बीमारी का इलाज कराएं।